Hello everyone, today we will be making Oreo milkshake and he is my brother. My name is Ayu and let's start. We are making chocolate milkshake. So first, we want to take Oreo biscuit and you have to take out the cream. So we're gonna take out the cream out of the Oreo biscuit. I've took out the cream. Only one last biscuit is left, so I'll just take out the cream. You can even do with the help of your hands. Here I'm using a knife. So we need chocolate and sugar. Then we need two glasses or how many people are there. We need biscuits, Oreo biscuits, and this is chocolate syrup. This is homemade. And we need a mixer grinder. So now we'll put the biscuits inside the mixer grinder. We break it into two or three pieces so that it will be easy for the mixer grinder to grind it. And after putting the biscuits, we will put the important thing, that is sugar, because we need little sweetness in our chocolate syrup. After that, we put a very tasty ingredient, and that is the homemade chocolate syrup. And my brother is also helping making the chocolate syrup. After putting all the ingredients, we grind it. So the grinding part I will not do. One of my adult will do, and we even forgot to put the milk, so we'll put the milk. So I'm going to ask an adult to help us grind. So you can see any adult has grinded it, so you can see it. And our milkshake is ready. So if you want, you can even decorate your glass with the help of your chocolate syrup. And now we'll pour it into glasses and drink this yummy chocolate shake. But there is a very important part. It is optional. If you want, you can do it. So we're gonna put the chocolate on the top. So we get this and we just do it.
I am putting the chocolate syrup on top of the chocolate, which I had grinded it. And you can see how tasty it looks like. So let's drink this yummy milkshake, and do try at your home. If you like this recipe, please hit a like, subscribe, and please press the notification bell to get all notifications from my channel. How it is? So nice. Tasty. Tasty? Yes. I've tried this before also. Khal. Siva, I'm going to put chocolate on top of it. Sivanji ka cream kha rahi hai? Oh, mera bachcha. उसको मजा आ रहा है क्रीम खाने में. सोफा का हालत क्या किया है. ऐसा मक्खन नहीं खाता जिसे, वैसा ले लेके खा रही है. वो टेस्टी लगता ही है, खुद से बनाओ तो मजा ही अलग है. राइट. ए नो नो नो, आंटी का माय पानी प्लांट कितना बड़ा है. शिवांशी गिर जाओगे नीचे. तो फ्लेवर डाल सकते हैं, फ्लेवर और कोई चीज जैसे कि चोको चिप होते हैं, कल हम लोगों ने खाया ना छोटे छोटे बॉल ऐसे थे चॉकलेट चिप्स, वैसे हम लोग चॉकलेट भी डाल सकते हैं. मैंने बैंगलोर में भी ट्राई किया ना. तो गाइज हम लोग जा रहे हैं डांडिया के लिए, और आज है रेड डे, तो रेड कलर की साड़ी मतलब कपड़े पहनने थे, तो अभी जा रहे हैं हम लोग डांडिया खेलने. तो चलिए आपको भी लेके चलती हूँ मैं. तो अभी हम लोग जा रहे हैं डांडिया डांडिया खेलने, और एक्चुअली मैं सॉन्ग बज रहा है इसलिए मुझे बैकग्राउंड ये म्यूज़िक हटाना पड़ेगा वरना कॉपीराइट आ जाएगा. तो इसमें मैंने इसलिए मैंने हटा दिया है साउंड, और डांडिया वगैरह करके जाएंगे. फिर फ्रेंड ने पिज़्ज़ा बनाने का प्लान बनाया है तो देखते हैं जाके. और मैं उतना अच्छा डांस नहीं कर पाती हूँ तो आप लोग हंसिएगा मत क्योंकि मैंने अपनी लाइफ में फ़र्स्ट टाइम ऐसे डांडिया वगैरह किया है.
तो जैसा हो सका वैसा मैंने किया अपनी तरफ से। तो बस आप लोगों के लिए क्लिप्स डाला है मैंने, और तो सॉरी गाइस फॉर लेट अपलोड। एक्चुअली में ये वीडियो मैं बहुत ही लेट कर रही हूँ अपलोड, क्योंकि ये क्लिप्स तो मेरे पास सारे रखे थे, बट त्यौहार आ गया और ये सब आने के बाद मैंने वो वीडियोज़ आपके साथ शेयर किया, और ये वाला मैं बैठी थी तो मैंने सोचा चलो आज आपके साथ शेयर करती हूँ ये वाला वीडियो। तो और भी बहुत सारे वीडियोज़ अभी बचे हैं पुणे के आपके साथ शेयर करने के लिए, मुझे समय नहीं मिला एडिटिंग का, इसलिए मैं शेयर नहीं कर पाई आपके साथ, उसके लिए सॉरी। और आज था रेड थीम, तो आज सब लोग रेड कलर के कपड़े पहन के आए हैं, तो सारे दिन के अलग अलग थीम थे, ड्रेस कोड था, तो वो भी है मेरे पास, कुछ क्लिप्स हैं छोटी छोटी और कुछ फ़ोटोज़ हैं, तो मैं धीरे धीरे सोचूंगी आपके साथ शेयर कर दूंगी। तो वही है और मुझे ये डांडिया वगैरह करना नहीं आता, ना ही डांस करना आता है, तो ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था, और मैंने सबको देख देख के नकल करके जो भी कर सकी मैं की हूँ, और ये शेयर किया आपके साथ, और कुछ पिक्चर्स शेयर किए मैंने, तो आप लोग भी इंजॉय करिए इसको, और अच्छा लगे तो कमेंट और करके ज़रूर बताइएगा और लाइक करिएगा। तो यहाँ पे मैं रील बना रही थी इंस्टाग्राम पे डालने के लिए, तो वही शिवांशी के साथ मैं एक रील बना रही थी, और वो मैं इंस्टाग्राम पे पोस्ट करूँगी इसलिए, और बस उसके लिए ही मैं चारों तरफ घूम रही थी। तो अभी हम लोग घर वापस आ गए थे, और जब से वैकेशन स्टार्ट हुए हम लोग पुणे आए तब से बहुत रात तक हो, मतलब बातें और ये बच्चे खेलते रहते हैं आपस में, तो 10 बजे बंद हो जाता है, तो
हम लोग फिर घर आ गए थे वापस, और उसको बनाना था पिज्ज़ा, तो वही बना रही थी। और बच्चे बच्चे तो खा चुके हैं, अब हम ही लोग रह गए थे खाने के लिए। और ये दोनों फुल मस्ती डांस चल रही है तीनों की, और यस्सी का फेवरेट गाना वही जलेबी बेबी, सॉरी जलेबी बेबी पे ही डांस चलता है उसका इस समय, तो वही गाना उसके सर पे चढ़ा हुआ है, तो वही कर रही थी। और अभी आयु लाइट बंद कर देगा, क्योंकि उसको पूरा पार्टी वाला फील, मतलब वो रूम में बिल्कुल लाइट ना हो, वैसे फेरी लाइट वाला फील चाहिए था, तो मेन लाइट ये बंद करके उसने वो चला दिया। तो अभी फिर से दोबारा डांस हो रहा है उसी पे। और सारे लोग तो खा चुके हैं पिज्ज़ा वगैरह, अभी हम और अंकिता बचे हैं खाने के लिए, तो हम लोग वो अंकिता बना रही है, तो अभी हम लोग बाहर बैठ के आराम से खाएंगे और बातें करेंगे। तो वही है, और जल्दी से यहाँ हम लोग दशहरे की छुट्टी में आए थे पुणे, तो हम लोगों का दशहरा बहुत अच्छा गया। मतलब हर डे जो मतलब 9 दिन होते हैं उसमें हर एक दिन एक ड्रेस कोड था किस कलर का पहनना है, तो हम मेरे पास जो भी जिस कलर के थे मेरे पास ऑलरेडी अवेलेबल वो मैं ले गई थी, और मैंने भी पहना, और फर्स्ट टाइम मैंने डंडिया वगैरह सारा कुछ इंजॉय किया, क्योंकि इसके पहले मैंने कभी नहीं किया था। तो इसलिए उसने बुलाया था कि आओ यहाँ पे बहुत अच्छा सेलिब्रेशन हो रहा है, तो अब छुट्टियाँ भी हैं और आ जाओ यहाँ पे घूमने फिरने भी चलेंगे और नवरात्र भी मज़े से करेंगे। तो दशहरे की छुट्टी हमारी बहुत अच्छी गई, और इस चीज़ को मैं मिस करूंगी ज़रूर। क्योंकि काफ़ी दिन बाद ऐसा माहौल मिला और वो पूरा फैमिली फील ही आ रहा था एकदम, तो इस चीज़ को तो मैं मिस करूंगी ज़रूर, और बहुत अच्छा लगा। तो चलिए फिर वो पिज्ज़ा बन गया होगा उसका, और चल के हम भी खा लेते हैं दोनों लोग, और बातें करते हैं, और बाहर बैठ के खाएँगे हम लोग आज। तो फ्रेंड्स हम लोग आ गए थे डांडिया वगैरह घर के, और क्योंकि लेट पहुँचे थे और 10 बजे बंद हो जाता है, तो थोड़ा सा ही किए थे और ज़्यादा क्राउड अलाउड नहीं था, इस वजह से हम लोग ज़्यादा देर नहीं रुके वहाँ पे, और जल्दी से डांडिया वगैरह करके आ गए थे घर। और फ्रेंड ने बनाया है आज पिज्ज़ा, वेज पिज्ज़ा, तो उसी का ले रहे हैं मज़ा हम लोग, और सारे लोग खा लिए, हस्बैंड लोग खा लिए और बच्चे खा लिए, और शिवांजी सो गई है अभी, तो अभी हम दोनों बच्चे हैं लास्ट में, तो हम लोग पार्टी कर रहे हैं। हम लोग बालकनी में मजा ले रहे हैं पिज्जा का, दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखिए, और बाहर का दिखाती हूँ मैं आपको, मस्त लग रहा है व्यू, ये देखिए। तो ये देखिए, हम लोग खूब इंजॉय कर रहे हैं एक्चुअली में, मज़ा आ रहा है, और बच्चे भी खूब इंजॉय कर रहे हैं, हॉलीडे फुल मस्ती हो रही है। तो नहीं है तो रहने दो, लेके अंदर रख दिया था। तो चलिए पार्टी एंजॉय करते हैं हम लोग, और इस ब्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ मैं, मिलती हूँ आपसे एक नए ब्लॉग में। अभी हम लोगों का प्लान है कहीं बाहर जाने का, एक्चुअली में वर्क फ्रॉम होम चल रहा है, तो हस्बैंड लोग अभी, अगर ये वाला छोटा सा ब्लॉग है अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना प्लीज़ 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 ना भूलें, जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। तो चलिए गाइस फिर मिलती हूँ कल, हैप्पी दशहरा। तो इसने बहुत मेहनत करके बनाया पिज्ज़ा, और अभी टेस्ट करने की बारी है, लीजिए आप लोग भी, आप भी खाइए। ये बहुत अच्छा पिज्जा बनाती है और केक भी बहुत अच्छा बनाती है, थैंक यू। तो ये भी बहुत अच्छा खाना बनाती है, हम लोग पार्टी कर लें। तो हम लोग पार्टी करने जा रहे हैं, और कल व्रत रहेंगे, और कल व्रत स्पेशल कुछ शेयर करेंगे, ओके। तो चलिए फिर कल मिलती हूँ नए ब्लॉग में आपसे, और अगर ये ब्लॉग थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। तो चलिए बाय गाइस, गुड नाइट एंड टेक केयर।